हाय गाइस, वेलकम टू द टेक टीवी। और आज की इस वीडियो में मैं आपको Xiaomi Redmi 3S और 3S Prime में जो स्पीकर प्रॉब्लम हो जाता है, उसका जो काफ़ी लो वॉल्यूम हो जाता है, उसे कैसे सॉल्व करें ये बताने वाला हूँ। तो पहले मुझे लगा था ये इसका कोई सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम है, तो मैंने इसको रीसेट भी किया है, लेकिन उससे भी इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ा है। इसका वॉल्यूम अभी भी वैसे का वैसा लो ही है। तो अब मुझे इसका रियल प्रॉब्लम पता लग चुका है, तो अब उसे हम सॉल्व करने के लिए मैं आपको बताने वाला हूँ। तो पहले अभी मैं इसका साउंड आपको सुना देता हूँ कि कितने डेसिबल्स पे जा रहा है। तो गाइस, इसे ठीक करने के लिए आपको सबसे पहले इसका बैक कवर खोलना पड़ेगा। इसके ऊपर मैंने पहले भी वीडियो बना चुका हूँ कि इसका बैक कवर कैसे खोलें। तो आप आई बटन पर क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं और यहाँ क्लिक करके भी वो वीडियो देख सकते हैं। तो गाइस, वीडियो देखने के बाद आपको पता लग गया होगा इसका बैक कवर कैसे खोलना है। तो इसके बैक कवर को आप काफ़ी ध्यान से खोलें, क्योंकि जो 3S Prime है उसमें यहाँ फिंगरप्रिंट सेंसर दिया है, तो इसका वायर जो है यहाँ कनेक्टेड होता है। तो इसका जो बैक कवर इस तरह से खुल जाएगा। उसके बाद तो गाइस, यहाँ पे इसका ये स्पीकर है जो लेफ्ट हैंड साइड पे है, और इसमें काफ़ी मिट्टी आ गई होती है जिसकी वजह से प्रॉपर साउंड नहीं आ पाता, इसलिए हम इसे क्लीन करेंगे एक बार। और यहाँ से हमको वॉल्यूम बाहर की तरफ मिलता है, तो इसमें भी ये जो टेप है पहले हमें इसे हटाना पड़ेगा। ये गाइस वाटर प्रूफिंग के लिए टेप लगाई होती है, तो इसे आप उतारे मत, लगे रहने दें। तो इसमें काफ़ी मिट्टी जमी होती है जिसकी वजह से हमें प्रॉपर साउंड नहीं मिल पाता है, तो हमें इसे भी अच्छे से क्लीन करना पड़ेगा। तो गाइस, उसके बाद हमें एक टूथब्रश की हेल्प से इसको क्लीन करना है बाहर की तरफ से। हमें इसके ब्रिसल्स को इसके होल्स में डालकर अच्छे से क्लीन करना है, और इसे ज़्यादातर हमें लेफ़्ट साइड करना है, क्योंकि इसका जो स्पीकर है वो लेफ़्ट साइड की तरफ ही दिया हुआ है। इसे अच्छे से क्लीन करने के बाद हमें ये जो वाटर प्रूफिंग के लिए टेप लगाई होती है, इसे वापस उसी तरह से लगा देना है। टेप लगाने के बाद हमें इसे वापस इसके कवर को फिट कर देना है। तो गाइस, अब जो इसका स्पीकर का प्रॉब्लम है वो काफ़ी हद तक ठीक हो चुका है, और मैं आप इसको साउंड आपको मैं एक बार दोबारा से सुना देता हूँ कि अब कितने डेसिबल्स पे जा रहा है। तो गाइस, इसका जो पहले वॉल्यूम 60 अबव डेसिबल्स पे जा रहा था, अब वो 80 अबव पे जा चुका है। तो काफ़ी हद तक इसका जो स्पीकर प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुका है। तो गाइस, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें वीडियो को, कमेंट करें नीचे, और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि मैं ऐसी ही वीडियोज़ लाता रहता हूँ। गाइस, आप यहाँ क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और यहाँ पे आपको प्रीवियस वीडियोस मिल जाएंगी।